कहना, इससे बोलना है, ये बोलता है। कह दो हेलो। हेलो हेलो। थोड़ा तेज बोलो भैया, दादाजी का। हेलो। हेलो। अब बोलो हेलो। हेलो। आवाज आ रही? हाँ। कान में लगाओ, आवाज आ रही? इस तरफ के कान में लगाओ। हेलो। हाँ हेलो। हाँ दादाजी, कहाँ से बोल रहा है? बोलो। हम हिंगोली से आए, रेणुकापुर गांव हमारा है। मेरा नाम शेषराव रामराव कलांदर, रेणुकापुर तालुका वसमत, जिला हिंगोली है। वहाँ के हम रहने वाले हैं। हिंदी पढ़ लेते हो? पढ़ते